नमस्कार। आज मैं आपके लिए जो कविता लेके आई हूँ उसका शीर्षक है माँ मैं तेरा मान रखूंगी। इस कविता के भाव कुछ इस तरह से हैं कि दुनिया का सबसे अहम और पवित्र रिश्ता होता है माँ और बच्चे का रिश्ता। बच्चे के इस दुनिया में आने से पहले ही एक माँ उसके लिए सपने देखने शुरू कर देती है। मेरी ये कविता उन सभी माताओं के लिए है जो अपने गर्भस्थ शिशु की बातें सुन रही हैं। बच्चा अपनी माँ से बतियाता हुआ कह रहा है कि माँ अगर मैं बेटा हूँ तो नाज करोगी मुझ पर। माँ अगर मैं बेटा हूँ तो नाज करोगी मुझ पर। खाना खेलना जो भी होगा वारी जाओगी मुझ पर। दादा दादी की आंख का तारा, दादा दादी की आंख का तारा और घर भर का लाड दुलारा बन के रहूंगा हरदम। और अगर मैं बेटी हुई तुम गर्व करोगी मुझ पर। मुझ में तुम खुद को देखोगी, मुझ में तुम खुद को देखोगी। परछाई में तेरी रहूंगी। पढ़ लिख कर दुनिया भर में सबका ऊंचा नाम करूंगी। पढ़ लिख कर दुनिया भर में सबका ऊंचा नाम करूंगी। माँ मैं तेरा मान रखूंगी। एक पल को बाबुल भूल भी जाएं कि मैं उनकी वही नन्ही सी गुड़िया हूँ, पर मैं हरदम ये याद रखूंगी। इस सारे संसार में हर पल तेरे माथे का नूर बनूंगी। इस सारे संसार में हर पल तेरे माथे का नूर बनूंगी। तेरी आशाओं के आंगन में फूल नया एक बन के खिलूंगी। जो भी सपने तू देखेगी उनमें मैं नया रंग भरूंगी। फुलवारी तेरे आंगन की जीवन में कुछ पा जाने का मान तुझे मैं देके रहूंगी। फुलवारी तेरे आंगन की जीवन में कुछ पा जाने का मान तुझे मैं देके रहूंगी। जो बातें कुछ छूटी सी हैं, जो बातें कुछ छूटी सी हैं, कुछ आधी अधूरी सी हैं, हर एक सपना पूरा होगा। तू मुझको बाहों में लेगी, गोद में अपनी जब भर लेगी। एक दिन ऐसा भी आएगा माँ तू मुझ पर नाज करेगी। माँ मैं तेरा मान रखूंगी। माँ मैं तेरा मान रखूंगी। मेरी अगली कविता का शीर्षक है आत्मनिर्भर भारत। हरे भरे खेत खलिहान और हमारी वसुंधरा, मुस्काते फूलों की प्यारी प्यारी परंपरा। हरे भरे खेत खलिहान और हमारी वसुंधरा, मुस्काते फूलों की प्यारी प्यारी परंपरा। नदियां पानी का सोता है, ठंडे ताजे जल का। गंगा यमुना सरस्वती और ब्रह्मपुत्र नर्मदा। पर्वत इसके शीश उठाए, समुद्र चरण रज धोता। हिमालय शीश है इसका और समुद्र जलचर भरा। हरे भरे फैले जंगल, वनस्पतियों का भंडार मिला। बर्फ ढकी चोटियां यहाँ पर, तप योग का साधन बड़ा। विकट पर्वतमालाएं हैं, विकट पर्वतमालाएं हैं, औषधि का कारण यहाँ। अलग अलग बोली है हमारी, अलग पहनावा यहाँ। विभिन्न प्रांतीय सभ्यताएं, विभिन्न प्रांतीय सभ्यताएं एकता का कारण बड़ा। भिन्न प्रांत और भाषाएं हैं, अलग जनजातीय परंपरा। नदियां देश को सिंचित करती, नदियां देश को सिंचित करती, यही भूमंडलीय प्रतिक्रिया। अनेक धर्म और मजहब फिर भी बड़ी है धर्मनिरपेक्षता। अलग विचार और शैली सबकी, आजादी कारण बड़ा। सब धर्मों का सम्मान यहाँ है, देश का गौरव बना। कहीं मरुभूमि कहीं जंगल, कहीं मरुभूमि कहीं जंगल, कहीं खनिज संपदा। ऊपर पहाड़ विचित्र बड़े हैं, समुद्र बाहें फैलाए खड़ा। सभी नागरिक शान है इसकी, युवा नवनिर्माण कर रहा। हरे भरे उन्नत खेतों से भारत आत्मनिर्भर बन रहा। तुलसी का पौधा हमारे घर आंगन की शान तो है ही, इसके अलावा ये बहुत उपयोगी भी है। इसी से संबंधित मेरी अगली कविता है हरी भरी तुलसी। हरे भरे सुंदर पत्ते और श्याम रंग भी इनका। छोटे पत्ते हरियाली लिए, औषधि के गुण से भरे। ठंडी सर्दी रखते दूर,
तुलसी के पत्ते अनमोल, प्रतिदिन प्रसाद में यह चढ़े, पवित्र पूजनीय रहे। इसमें गुण मिलते अनेक, रोग प्रतिरोधक क्षमता गजब तेज। बिरवा यह छोटा सा है, पर कैंसर से भी लड़ पड़े। सूखी टहनी करे कमाल, खुशबू इसकी बेमिसाल। तुलसी के अनेक प्रकार, हर घर आंगन की यह शान। हरे भरे और श्याम पत्ते जीवन सुख कर देते। इसका प्रतिदिन सेवन जो करे, सदैव निरोगी वह रहे। मेरी अगली कविता का शीर्षक है सुबह की सुनहरी किरणें। सुबह की सुनहरी किरणें फैली दूर आकाश में, छन छन कर बिछ जाती मेरे आसपास में। आशाओं की यह भोर सुहानी बिखरी चारों ओर है। आशाओं की यह भोर सुहानी बिखरी चारों ओर है। नए दिवस में नया सवेरा लाई चारों ओर है। चिड़ियों के कलरव चहके कोयल कूकी मतवाली, चिड़ियों के कलरव चहके कोयल कूकी मतवाली। तोता मैना मोर सब उड़ते चारों ओर हैं। हरे भरे खेतों में धान बाजरा गन्ना ईख, और काले चने के संग सरसों मुस्काती चारों ओर है। उषा की पहली किरणों में अंगड़ाई लेती हरियाली, उषा की पहली किरणों में अंगड़ाई लेती हरियाली। और फूलों पर बिखरी ओस मन हर लेती सब ओर है। गाय भैंस और ऊंट बैल सब, गाय भैंस और ऊंट बैल सब घी दूध दे चारा खाकर, पानी पीने और खेती करने चल पड़े हर ओर हैं। नई ऊर्जा से भरी सुबह में महिलाओं की कर्मठ टोली, नई ऊर्जा से भरी सुबह में महिलाओं की कर्मठ टोली नित्य प्रतिदिन के कार्य करने चल पड़ी हर ओर है। रंग बिरंगे सुंदर पहनावे और चेहरे पे सजी मुस्कान, रंग बिरंगे सुंदर पहनावे और चेहरे पे सजी मुस्कान। हंसती और बतियाती महिलाएं मन हर लेती सब ओर है। खेतों में रखवाली करने और जी तोड़ मेहनत करने पुरुषों के दलबल संगले किसान चले सब ओर हैं। सख्त कठोर भूमि की छाती अपनी मेहनत से उपजाते, अन्न धन के भंडार लगाते किसान मुस्काते चहुं ओर हैं। सुबह सुबह की चंचल किरणें, सुबह सुबह की चंचल किरणें लाली माले आकाश से मिलने, जनमानस को जीवन देने फैली चारों ओर हैं। नौनिहाल देश के प्यारे, नौनिहाल देश के प्यारे कॉपी बस्ता और खाना लेकर पढ़ लिख कर आगे बढ़ने चल पड़े हर ओर हैं। नई सुबह के नए रंग में दादा दादी और काका काकी, नई सुबह के नए रंग में दादा दादी और काका काकी अनुभव की आग में तपकर सीख देते सब ओर हैं। अपने बड़े बुजुर्गों के पांव छू आशीष ले, अपने बड़े बुजुर्गों के पांव छू आशीष ले, नव समाज निर्माण करने चल पड़े सब ओर हैं। नई सुबह की नए भोर में सबके संग मिलजुल कर प्रगति की राह पकड़ सब चल पड़े हर ओर हैं। नई सुबह की जीवन किरणें, नई सुबह की जीवन किरणें सुनहरी और अलबेली किरणें उमंग जगाती जोश उठाती फैली चारों ओर हैं, फैली चारों ओर हैं। मेरी अगली कविता का शीर्षक है मैं अकेली। महिलाएं तो वैसे भी शक्ति का स्रोत हैं और वे अकेले भी यदि चल पड़े तो मंजिल आसान हो जाती है। मैं अकेली ही बहुत हूँ, मैं अकेली ही बहुत हूँ, अपनी गाथा आप सुनाने। आई हूँ मैं यथा अकेली, अपनी क्षुधा स्वयं बुझाने। ऊंची ऊंची दीवारों में अपनी हस्ती खुद बनाने, ऊंची ऊंची दीवारों में अपनी हस्ती खुद बनाने। तन्हाई की शहनाई में नए गीत का मुखड़ा सुनने। मैं अकेली ही बहुत हूँ, अपनी गाथा आप सुनाने। नव दिवस के निरत सफर में मधुर क्षणों को फिर से रचने, नव दिवस के निरत सफर में मधुर क्षणों को फिर से रचने आई हूँ मैं चिर अकेली खामोशी की भाषा सुनने। जनमानस के बहते दरिया में अपनी कश्ती खुद खिवाने, जनमानस के बहते दरिया में अपनी कश्ती खुद खिवाने। अनजाने अगणित चेहरों से
प्रेम के सुंदर मोती चुनने। मैं अकेली ही बहुत हूँ अपनी गाथा आप सुनाने। धरती के फैले आंचल से, धरती के फैले आंचल से अनदेखा कुछ मन में भरने आई हूँ मैं नित्य अकेली जंगल में फिर जीवन भरने। विरहल मन के मर्म क्षणों में अनकहा कुछ खुद से कहने। विरहल मन के मर्म क्षणों में अनकहा कुछ खुद से कहने। लंबी सूखी बेजान डगर को फूलों की फुलवारी करने। मैं अकेली ही बहुत हूँ अपनी गाथा आप सुनाने।